ऐसे ही कहानी कुत्ते बेचने चलो गिनती अल्लाह करे थी शाम तक कुछ कोई ना कोई फास वैसी जैसा कुत्ते भी कहूँ हेलो भाई जा रुका कुत्ते भी कहूँ कुत्ते लगे ना कुत्ते भी चेदा हड़वे हाँ भाई जान मार ओ भाई जाने कोई आम कुत्ते नहीं ना ये बढ़िया क्वालिटी दे कुत्ते हैं नहीं गिरन ओए यार ये कुत्ते आम नहीं तक मैं के कुत्ते हैं तो पूरी जिंदगी ने गुजार आम कुत्ते दे बच्चे नहीं कुत्ते हो मेरे कुत्ते क्यों पहने ओ यार कुत्ते आम कुत्ते नहीं तक मैं के ये हैं बढ़िया क्वालिटी दे ये मैं तक कोई तू अपने घर रख तक घर तुम्हारी जरूरत ही नहीं भाव जितने मर्जी लगवाए ये कुत्ते पर आसन आते हैं ये जे कुत्ते हैं ओ यार तक मेरे तो यकीन का नहीं है कुत्ता तू घेन मैं तो एक बार आजमा घेन भला तू ना घेनना में लेके तू आके मैं भूल गया मैं कुत्ते घेनना है कितना है के ये कुत्ता था को तेरे वास्ते 50 यार तक क्या ज्यादा तो मैं ऐसे जाने ठीक है यार लगी केड़ा कुत्ता चल ठीक है बेटा कुत्ता चा रेड गिट्टा खड़का आजकल तो कुत्ते भी तो कितने खड़े तो तू वेने तक दसा आगे एक कुछ ना लाए में कुत्ता वेग गया चलो दिहाड़ी बाण गई अल्लाह करे से कोई बिया शिकारी फांसे से बिपने को वेग छुड़े सा शिकारी लाभ मने ओ भाई जान है कोई क्या हुआ कुत्ते घेन सो तो कुत्ते जरूरत है यार ये कुत्ते कोई आम कुत्ते नहीं तू कुत्ते घेन तो सही पूरी जिंदगी यार घेन कितना ना एक देसो ये दुहिया कुत्ते घेन मैं तेरे वास्ते 50 का दुहिया चावल दुहिया तेरे दुहिया कुत्ते चावल जियो आज तेरी हाड़ी बन गई तू निकल कुत्ते आज मैं तेरी हाड़ी बन गई पक्की आज तो मैं ना शॉपिंग करना बाजार मैंने कहा था 100 घेन के देना हाड़ी लग गई है बस देना क्या ही बात है आज तक कितना खर्चा बन गया कुत्ते कोई जिंदा ही बात नहीं मैं तुझे बेवकूफ बनाई ना कुछ ना ला छोड़िए बोलन मते मैं को जिंदगी भाई याद करन कुत्ते आना तंग लबने कुत्ते पता नहीं पहली बारी को भोल हुआ कुत्ते का चलो मेरे तेरी हाड़ी बन गई यस डैडी क्या है ठीक है कुत्ते ना जड़ी काम बैठे सब चूना ला गए पता है कितना है नो यार देखिए बस नोनी यार बात है पैसे दे हेलो हां कुत्ते में बेच दूध छुआर वद्यानो ना कुछ चूना लाए मी हां सही रोज ही देगा लाख रुपए कुत्ता ट्राई 有人，有人，有人。哎呦我的妈！